स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सी का साउंड ऑफ सी। हम सभी जानते हैं कि सी का दो साउंड होता है, एक क और दूसरा स। तो कब हम सी को क पढ़ें और कब हम सी को स कहें, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है ना। तो आज उसका सॉल्यूशन है हमारे पास। सी को हम कब स पढ़ेंगे और सी को कब हम क पढ़ेंगे। थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, जब भी सी के साथ आई, ई या वाई, ये तीनों में से कोई एक लेटर अगर सी के साथ रहता है तो हमेशा हम सी को क्या पढ़ेंगे, सा। क्या पढ़ेंगे, सी को। जैसे CELL सेल, CEMENT सीमेंट, CYLINDER सिलेंडर, CITY सिटी, FACE, देखिए सी के तुरंत बाद क्या है, ई, तो ये क्या हो गया, फेस। DICE डाइस। तो ये चीज क्लियर हुआ कि सी के तुरंत बाद आई, ई या वाई रहे तो उसे हम स पढ़ेंगे। उसके अलावा अल्फाबेट का कोई भी लेटर रहे तो हम सी को क्या पढ़ेंगे, क। जैसे CAT कैट, CAR कार, COME कम, CUMBER cucumber and CLIMB climb। तो हम स्लाइम नहीं, क्लाइंब। सी के बाद जब भी आई, ई, वाई के अलावा कुछ भी हो तो हम सी को क्या पढ़ेंगे, क। इसके अलावा और आई, ई, वाई रहे तो सी को क्या पढ़ेंगे, स। आई, ई, वाई रहे तो स। समझ में आया। एक और एग्जाम्पल देखेंगे, CIRCLE। अब देखिए यहाँ पर दो बार सी है ना। यहाँ पर सी कितने बार है, तो पहला सी के बाद तुरंत आई है, तो सी के तुरंत बाद आई रहने पे हमें क्या पढ़ना है, स। और यहाँ देखिए सी के तुरंत बाद क्या है, एल। तो आई, ई, वाई के अलावा कुछ भी रहेगा तो हमारा सी क्या हो जाएगा, क। ये हमारा सी क्या हो जाएगा, तो एक ही वर्ड के अंदर सी का दो अलग अलग प्रोनाउंसिएशन है। यहाँ पर हम सी को पढ़ेंगे स और यहाँ पर हम सी को पढ़ेंगे क, यानी हो गया सर्कल, सर्कल। इसे हम क्या पढ़ते हैं, सर्कल। यहाँ पर सी स भी हो गया और सी क भी हो गया। अब कंफ्यूजन रहेगा, कंफ्यूजन। अच्छा लगा क्लास, थैंक यू।